गाड़ियों की पावर ट्रेन थी, तो इसमें हमें मिलता है 1.2 लीटर नेचुरली एस्पिरेटेड 4 सिलेंडर पेट्रोल इंजन, जो प्रोड्यूस करता है 83 bhp और 113 न्यूटन मीटर्स ऑफ टॉर्क। मैं एक बार फिर से बताना चाहूँगा, क्योंकि दोनों गाड़ियों में मेजर डिफरेंस ये है कि ये गाड़ी 4 सिलेंडर है और अब ये वाली गाड़ी की बात करें, ये गाड़ी 3 सिलेंडर है। इसमें हमें पावर मिलती है 80 bhp 111 न्यूटन मीटर्स ऑफ टॉर्क। दोनों गाड़ियों में ट्रांसमिशन सेम आता है, दे बोथ आर पेड विद अ 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन।